47,000 का मिलेगा आपको, 26,000 के आसपास। 26,000 रुपए का मिलेगा। की है वोल्टास की कितनी की है भैया? ये मार्केट प्राइस क्या है? ये 47,000 के आसपास। 27,900 रुपए, मतलब तकरीबन 27,000 रुपए। घर पे भी सस्ता बिजली नहीं आएगी। अच्छा, उसके अलावा इनके पास में और भी काफी थी। इसमें भी आपको 30 से 40% का डिस्काउंट मिल रहा है। आप कितने का दोगे? 6,500। तो दोस्तों ये आपको 6,500 की मिल जाएगी मिस्टर वाले में। तो आप यहाँ के ले सकते हो। अगर आप मेरा नाम, आप कितने लीटर वाली है भैया? ये सर आपका आ रहा है 60 लीटर में 7,500 हमारे यहाँ। आपके यहाँ का मार्केट वैल्यू तकरीबन 14,000 चौथ पूरा है ना? फुली ऑटोमेटिक है। फुल ऑटोमेटिक में 11,000 रुपए का है आपके यहाँ। 19,000 रुपए के तकरीबन मार्केट में अपने घर के लिए ले जा सकते हैं। कुछ एक इधर भी लगी। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे इस ब्लॉग पे। तो आज की ब्लॉग हम कुछ अलग सी बनाने जा रहे थे। काफी दिनों से डिमांड आ रही थी, भाई ऐसी दिखाओ, ऐसी दिखाओ, कहाँ से ऐसी लेनी है, कितनी की लेनी है, सस्ती दिखाओ, ऐसी दिखाओ कि सस्ती ऐसी हो। तो ऐसे में हम आ रखे हैं गुड़गांव में। एक स्टोर है यानवी इंटरप्राइजेज, और यहाँ ऐसी मिलती है आपको तकरीबन 40% तक डिस्काउंट। यकीन करो दोस्तों, 40% तक डिस्काउंट हो जाती है इनके शॉप पे। तो इनके पास कई तरह की ऐसी पड़ी है, स्प्लिट पड़ी है, विंडो वाली भी है भैया आपके पास, विंडो ऐसी भी है, सारी ऐसी है इनके पास। तो पूरी ऐसी को कवर करेंगे, ऐसी का रेट जानेंगे और कितने साल की वारंटी है, सारा कुछ बताएंगे ये। ठीक है, जो भी है इनका एड्रेस वगैरह डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, फोन नंबर भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज हमारे साथ हैं भैया, क्या नाम भैया आपका? विशाल भैया है, और इनकी शॉप है, विशाल भैया की शॉप है। ठीक है, ये यहाँ काम करते हैं। तो आपके पास जो एसी वगैरह मिलती है भैया, वो कितने रुपए से स्टार्ट हो जाती है? सर एसी हमारे यहाँ से कोई 18,000 से स्टार्ट हो जाती है। 18,000 रुपए से स्प्लिट वाली एसी स्टार्ट हो जाती है, और विंडो वाली कम की होती होगी? विंडो वाले 15 के समथिंग 14-15,000 रुपए से विंडो वाली स्टार्ट हो जाती है। और अगर आप मार्केट में लेने जाते हो, विंडो वाली भी 24-25,000 रुपए से स्टार्ट होती है। और अगर स्प्लिट वाली लेने जाते हो तो 24 से 25,000, 26,000 से स्टार्ट होती है। तो आपको मतलब रेट 26-27,000 तक भी देना पड़ेगा, तब आपको मिलेगा। लेकिन इनके पास आपको 14-15,000 रुपए से स्टार्ट है। ठीक है, सबसे बड़ी बात है 10-10,000 रुपए का फायदा है इनके पास। तो भैया आपके पास जो ऐसी है, तो मैं आपको दिखाता हूँ। लास्ट तक जरूर देखना इस ब्लॉग को, और लाइक जरूर करना। लाइक करोगे तभी मुझे मजा आएगा करने में काम। ठीक है, लाइक जरूर करना। और सबसे बड़ी बात है कॉमेंट करके बताना कैसी लगी ये स्टोर और कैसा लगा रेट। ठीक है, और एक चीज और बोलूंगा, सब्सक्राइब जरूर करो, बगल में घंटा भी बजा दो। जैसे कि ये LG का इनके पास है ड्यूल इन्वर्टर। हाँ, ये भैया इनका प्राइस क्या है? इन्वर्टर मार्केट में आ रहा है 47,000 के आसपास है, 47,000 रुपीज का। और आपके पास कितने रुपए का मिलेगा? हमारे यहाँ से मिलेगा आपको 26,000 के आसपास। 26,000 रुपए का मिलेगा जी। तो दोस्तों आपको मिल रही है इस पे तकरीबन 40% का डिस्काउंट। दोस्तों 40%, बहुत ही डिस्काउंट ज्यादा है। और ये अभी न्यू लॉन्च हुआ है ना? न्यू लॉन्च है इन्वर्टर सीरीज में। इन्वर्टर सीरीज में मतलब बिजली ना के बराबर खाएगी। अच्छा। और दूसरी इनके पास वोल्टास की है। वोल्टास की कितनी की है भैया? ये मार्केट प्राइस क्या है? ये 47,000 के आसपास। 47,000, 47,000 की है दोस्तों। और ये आपके पास कितने की मिलेगी भैया? ये हमारे यहाँ से 27,900 का। 27,900 रुपए, मतलब तकरीबन 27,000 रुपए का 5 स्टार रेटिंग मिला हुआ है इसको इलेक्ट्रिसिटी में। तो यानी कि बिजली तो ना के बराबर आएगी दोस्तों। सबसे बड़ी बात है बिजली नहीं आएगी और आपको सस्ता पड़ेगा। यहाँ भी सस्ता, घर पे भी सस्ता, बिजली नहीं आएगी। अच्छा, उसके अलावा इनके पास ना और भी काफी सारी पड़ी हुई है। सेंसुई वगैरह का भी पड़ा हुआ है। सेंसुई वाली कितने की भैया? ये आपका आ रहा है 39,000 के आसपास। 39,000 रुपए का। आपके यहाँ कितने का मिलेगा हमें? 21,000 रुपए। तो दोस्तों ये आपको मिल जाएगी 21,000 रुपए की सेंसुई की। कितने टन की है? 1.5 टन। 1.5 टन की। और ये वोल्टास वाली कितने टन की है? ये 1.5 टन। ये भी 1.5 टन की। ये LG वाली 1.5 टन की। अच्छा, इससे छोटी भी होती है कुछ? 1 टन भी होता है। 1 टन वाली कितने की आएगी? 1 टन वाली आती है आपकी हमारे यहाँ से 18,000 के आसपास। 18,000 रुपए की स्टार्ट होती है 1 टन वाली। अच्छा, 14-15,000 रुपए की भी आती है ना? एक दो आप बताए, कुछ सेंसुई वगैरह की होती है वो? कितने की? 1.25 टन में 14,000 रुपए के आसपास से स्टार्ट होती है। जो इन्होंने बताया था 14,000 रुपए से स्टार्ट होती है। इसके अलावा आपके पास और भी कौन सी ऐसी मिल जाती है? माइडिया का मिल जाएगा, कैरियर मिल जाएगा, डाइकन, लॉयड मिल जाएगा, लॉयड का भी मिल जाएगा। तो वैसे लॉयड में ना काफी अच्छा, मतलब लोग यूज कर रहे हैं। लॉयड की जो होती है काफी अच्छी है, और इनके पास लॉयड का भी पूरा है रखा हुआ है। ये मैं आपको पीछे दिखाता हूँ, ये पूरा लॉयड का है। ये लॉयड का है। ये कितने की मिलेगी भैया हमें? लॉयड वगैरह की कितने की मिलेगी? 1.5 टन वाली कितने की मिलेगी? 1.5 टन का सर आपको 1.5 टन पड़ेगा 21,500 का। 21,500 रुपए का। मार्केट वैल्यू तकरीबन कितने की होगी? 41,000 रुपए की है। और इसमें भी आपको 30 से 40% का डिस्काउंट मिल रहा है। ठीक है, इनके पास सबसे बड़ी बात है एसी के अलावा भी और बहुत सारे प्रोडक्ट हैं इनके पास। एसी के अलावा है कूलर। तो आपको जैसे सपोज चाहिए कैन स्टार का,
कैनिस्टर का कूलर मिल जाता है, और कैनिस्टर, सैमसंग, बजाज सारा कूलर मिल जाता है, ब्रांडेड कूलर मिल जाता है। और इसकी प्राइस जो होती है 50% तक डिस्काउंट। अगर सपोज किसी का कीमत है मार्केट में 10 से 12,000 रुपए, इनके पास आपको 6 से 7,000 रुपए का मिल जाएगा। तो भैया ये कैनिस्टर का जो लगा हुआ है ये कितने रुपए की है? 13,490 का। 13,490 रुपए की मार्केट वैल्यू है, MRP है। और आप कितने का दोगे? 6,500। तो दोस्तों ये आपको 6,500 की मिल जाएगी। मतलब बम्पर छूट है दोस्तों, 50% तक का डिस्काउंट मिल जाएगा इस पे कैनिस्टर वाले में। तो आप यहाँ आके ले सकते हो। अगर आप मेरा नाम आके कहते हो तो आपको कुछ और भी थोड़ा सा डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। इसके अलावा आपके पास कैनिस्टर के अलावा कौन सी? बजाज है, सैमसंग है। तो आप वो भी दिखा सकते हैं मुझे एक दो? सर पैकिंग दिख सकती है आपको। अच्छा, पूरी डब्बे में पैक है दोस्तों। जैसे ये सिम्फनी एयर कूलर, ये कितने लीटर वाली है भैया? ये सर आपका आ रहा है 60 लीटर में। 60 लीटर में है। ये 60 लीटर वाली कितने की है मार्केट वैल्यू? मार्केट वैल्यू इसकी कोई 16,000 के आसपास है। तो 16,000 रुपए मार्केट वैल्यू। और आपके पास कितने की मिलेगी? हमारे यहाँ से 8,000 रुपये का। 8,000 रुपए की मिल जाएगी इनके पास। अच्छा, ये कैनिस्टर की और भी लगी हुई है ना? कैनिस्टर का डब्बा पैक रखा हुआ सारा। हाँ, ये कितने का? ये कैनिस्टर ये कितने का? सेम है सर ये। सेम है, वही 6,000 रुपए वाली। तो अच्छा, 12-13,000 रुपए कीमत थी मार्केट की, आपके पास 6,000 रुपए की है। अच्छा, इसके पास ना, इनके पास सबसे बड़ी बात, वॉशिंग मशीन का भी काफी सारा स्टॉक है। वॉशिंग मशीन जैसे आपको अपने घर के लिए चाहिए या अपने शॉप वगैरह में बेचने के लिए चाहिए तो इनके पास आप ले सकते हैं। इनके पास होलसेल रेट में सारा चीज मिलता है। और ये वर्लपूल की आपको जैसे वॉशिंग मशीन देखने को मिल रही होगी, ये कितने की भी है मार्केट वैल्यू? मार्केट वैल्यू इसकी 15,000 के आसपास। अच्छा, ये 15,000 रुपए मार्केट वैल्यू है। और आपके पास कितने की हमें मिलेगी? 8,500। 8,500 रुपए की मिलेगी ये वाली। अच्छा, इसके अलावा ये दूसरी है, ये कौन सी कंपनी है भैया? ये भी वर्लपूल की है। 7.5 है, ये 8 kg। अच्छा, ये 8 किलो का है, ये 7.5 किलो का है। 7.5 किलो वाला का कीमत कितना है मार्केट वैल्यू? 7,500 का। 7,500 हमारे यहाँ से। आपके यहाँ का मार्केट वैल्यू तकरीबन 14,000 के आसपास। 14,000 रुपए का है। इसके अलावा इनके पास है इंटेक्स का भी। इंटेक्स की भी होती है, मतलब बड़ी अच्छी होती है। बढ़िया है। वारंटी इनके साथ भी 1 साल का है। 1 साल वाली। अच्छा, ओके। और ये मार्केट वैल्यू कितने की है? मार्केट वैल्यू इसकी आ रही है कोई 9,000 रुपये का। 9,000 रुपए मार्केट वैल्यू। आपके पास कितने का है? 6,500। 6,500 रुपए से स्टार्ट है दोस्तों इनके पास इंटेक्स का, मतलब आप ले सकते हैं। और ये कितने किलो का? 6.5 किलो का। 6.5 किलो। अच्छा, एक चीज और जानना चाहूंगा, आपके पास ये ऑटोमेटिक पूरा है ना? फुली ऑटोमेटिक ये है? सेमी ऑटोमेटिक, फुल ऑटोमेटिक मितासी का रखा हुआ है। अच्छा, फुली ऑटोमेटिक है मितासी का। ये कितने की मिलेगी? सर ये आ रही कोई मार्केट में 19,000 का है। हाँ जी, हाँ हमारे जी। यहाँ से 11,500। 11,500 रुपए का है आपके यहाँ। 19,000 रुपए के तकरीबन मार्केट में आपको मिलती है, ठीक है। इनके पास वर्लपूल की भी है, इंटेक्स की भी है, सारी किस्म की मतलब आपको यहाँ मिल जाएगी। आपको वॉशिंग मशीन आप अपने घर के लिए ले जा सकते हैं। कुछ एक इधर भी लगी हुई है। ये कितने रुपए की भैया? सर ये हमारे यहाँ से 7,000 रुपये की है। अच्छा, मार्केट में 13,000। ये आप जैसे फ्लिपकार्ट वगैरह में देखते हैं तो देखिए, का ही फ्लिपकार्ट बाय product है ये। फ्लिपकार्ट का प्रोडक्ट है। ये मार्केट का वैल्यू 11 का है। यहाँ से 11, 11, 11.5 का है। और आपके पास कितने का मिलेगा हमें? 7,000 रुपए का मिल जाएगा दोस्तों। काफी डिस्काउंट है इसमें भी, तकरीबन आपको 30 से 35% वाली बात बोल, 30-35% मिल ही जाता ऊपर ही है। मिलेगा। अच्छा, इससे ज्यादा मिल जाता है। तो आई थिंक वैल्यू कितना है लमसम? मार्केट वाली इसकी 21,000 के समथिंग है। अच्छा, आपके पास कितने का मिलेगा ये? हमारे पास ये आ रहा है कोई 12,500 के समथिंग है। 12,500 रुपए की फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन। जी। और ये दूसरी वाली ये मार्केट में आ रहा है 19,000 रुपये का। 19,000 रुपए का। ये 7.5 किलो का ना? 7.5 किलो का। 7.5 किलो का मितासी का है। 19,500 मार्केट वैल्यू। और ये आपके पास मिलेगा कितने का? सर ये हमारे यहाँ 9,500 रुपये का। 9,500 रुपए का। तो ये पूरी फुली ऑटोमेटिक जैसे वॉशिंग मशीन आपको चाहिए तो इनके पास 5 साल वारंटी के साथ ही है, ठीक है। और इसके बाद फ्रंट डोर भी है। आप ऐसा करो यही से लिखी रेट बता दो। ये फ्रंट डोर में है। ये फ्रंट डोर वाली कितने की है? फ्रंट लोड आ रही है ये IFB का है। IFB का सर। कितने? हमारे यहाँ से मतलब आपको 18,000 समथिंग है। 18,000 रुपए के आसपास का मिल जाएगा। और ये बॉस का है? दोस्तों मार्केट में 33,000 का। 33,000 का मार्केट में। आपके यहाँ कितने का है? हमारे यहाँ सर 19,000 का। कितने का? 19,000। 19,000 का। तो ये सामने से ओपन होता है, ये भी है पूरा इनके पास जो भी है, ठीक है। ये जो है पूरा फुली ऑटोमेटिक है पूरा। ये देख लो, जैसे अंदर से मैं भी थोड़ा दिखा देता हूँ। साथ में इसमें वारंटी वगैरह का 4 साल का वारंटी है, ठीक है। तो पूरी ब्लॉग आपने देख लिया होगा, पसंद भी किया होंगे आप, तो ज़रूर कमेंट करके बताना आपको ये ब्लॉग कैसी लगी। और सबसे बड़ी बात है दोस्तों, कमेंट करके बताना कि आपको रेट कैसा लगा इनकी शॉप का। रेट बताओगे और मुझे मतलब और भी कुछ बना के दिखाना है तो आप बताना, ज़रूर बताना, ठीक है भैया। आपसे मिलकर काफ़ी अच्छा लगा, थैंक यू।